हेलो फ्रेंड्स अमृतास किचन में आप सबका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं दही पूरी और पानी पूरी पानी पूरी का नाम सुनते ही सबसे पहले मुंह में पानी आ जाता है वैसे तो पानी पूरी और दही पूरी खाने का मजा तो बाजार में ठेले पर ही आता है लेकिन अगर वही टेस्ट हमें घर में खाने को मिले तो पानी पूरी हो या दही पूरी बिल्कुल ठेले वाले जैसा टेस्ट आज हम बनाएंगे घर में तो चलिए रेसिपी शुरू करें उससे पहले आपसे निवेदन है कि अगर अब तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम चटनी तैयार करेंगे चटनी के लिए हमने पुदीने की पत्तियाँ हरी मिर्ची और धनिया पत्ती ली है इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा धनिया पत्ती की रखना है हरी मिर्च आप जितना तीखा पसंद करते हैं इतना रखें और सबसे कम मात्रा पुदीने की रखनी है तीनों को पानी से अच्छे से साफ कर लेना है अब मिक्सर में तीनों चीजें मिला देंगे नमक स्वाद अनुसार डालना है और थोड़ा सा पानी डालकर बिल्कुल बारीक पीस लेना है देखिए हरी चटनी तैयार है स्वादिष्ट पानीपुरी का पानी बनाने के लिए हमने तीन गिलास पानी लिया है हरी मिर्ची और बाकी मसालों को पानी में अच्छे से घुलने में समय लगता है इसीलिए जब भी हमें पानी पूरी खाने का मन हो तो कम से कम दो घंटे पहले पानी तैयार करके रख देना है इससे उसका टेस्ट बिल्कुल ठेले वाले जैसा मिलेगा चार चम्मच तैयार हरी चटनी को पानी में मिला देंगे नमक डालना है स्वाद अनुसार हम चटनी में पहले ही नमक डाल चुके हैं इसलिए नमक आप उतना ही डालें जितनी जरूरत है आधा चम्मच लाल मिर्च मिलाएंगे तीन चम्मच पानी पूरी मसाला मिक्स करना है यह दस रुपए में छोटा पैकेट मिल जाता है पानी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि मसाला पूरी तरह से पानी में घुल जाए काला नमक स्वाद अनुसार इससे इसका स्वाद और ज्यादा बढ़ जाएगा अब इस पानी को कम से कम दो घंटे के लिए ढककर रख दीजिए चार से पाँच मीडियम साइज के आलू लीजिए और उन्हें कुकर में बाफ लीजिए बफे हुए आलू को छीलकर हाथों से अच्छे से मैश कर लेना है हरी मिर्ची की तैयार चटनी स्वाद अनुसार आलू में मिला दे और थोड़ा सा काला नमक स्वाद अनुसार मिला दें और अच्छे से मिक्स कर लें चटनी की मात्रा आप जितना तीखा पसंद करते हो उस हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं पानी पूरी का आलू तैयार है दही पूरी बनाने के लिए एक कटोरी दही लेना है उसमें तीन चम्मच शक्कर मिलाकर मिक्स करके रख देना है हमने रेडीमेड पानी पूरी ली है यह आपको किराने की दुकान पर आसानी से मिल जाएगी आपको इनको सिर्फ तेल में तलना है कढ़ाई में तेल गर्म कर लीजिए तेल को हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म होने देना है क्योंकि अगर तेल ठंडा होगा तो पानी पूरी अच्छे से फूलेगी नहीं पानी पूरी को लगातार पलटते रहिए जिससे कि दोनों तरफ से अच्छे से सिकाई होगी यदि हम पानी पूरी को नहीं पलटाएंगे और फूलने का इंतज़ार करेंगे तो वह एक तरफ से तो लाल हो जाएगी और एक तरफ से सफ़ेद ही रहेगी इसीलिए पानीपुरी को तेल में डालते ही लगातार बार बार पलटाते रहिए जिससे कि उसकी सिकाई दोनों तरफ से बराबर होगी और वह अच्छे से फूल जाएगी दो से तीन बार में आपको जितनी आवश्यकता हो उतनी पानी पूरी तल लेना है थेले वाले से भी अच्छी पानीपूरी तल कर बिल्कुल तैयार हो गई है बिल्कुल गोल गोल और फुली हुई पानीपूरी पानी पूरी में छेद करके प्लेट में रख लेंगे और मसाले वाला आलू जो हमने तैयार किया था उसमें भर देना है ऊपर से शक्कर वाला मीठा दही डाल दीजिए ऊपर से थोड़ी सी हरी चटनी डाल दीजिए चरकी नुक्ती और बारिक से डेकोरेट कर दीजिए ऊपर से काला नमक और लाल मिर्च बुर बुरा दीजिए बिल्कुल बाजार जैसी दिख रही है ना ऊपर से बारीक कटा हुआ धनिया डाल दीजिए। दही पूरी तो तैयार हो गई अब हम पानी पूरी बना लेते हैं पानी पूरी में छेद करके आलू भर दीजिए और ऊपर से बारीक कटे हुए प्याज डाल दीजिए और पानी को चम्मच से हिलाकर पानी पूरी भर दीजिए बिल्कुल ठेले वाले जैसी पानी पूरी तैयार है आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट जरूर कीजिएगा आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे निवेदन है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए ऐसे ही अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए आप सब ने हमारे चैनल को जो प्यार और सपोर्ट दिया है उसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद